गुड मॉर्निंग, शकील फ्रॉम सिटी ऑफ मिसिसागा ओंटारियो कनाडा। आज वीकेंड का दिन है, सैटरडे, और हॉलीडेज़ का पहला दिन है क्रिसमस की। तो काफ़ी जो है इस वक्त यहाँ पे जो है आज लाइट रेन वगैरह हो रही है, और इसके अलावा भी सम स्नो ऑल्सो ड्यूरिंग द डे। इस वक्त सुबह के तकरीबन 8 बज रहे हैं मेरे, आई बिलीव। टेम्परेचर इज़ अबाउट टेम्परेचर अच्छा है, इस 2 डिग्रीज़ के करीब है टेम्परेचर। और जो है वेदर इतना बुरा नहीं है इस वक्त। मैं थोड़ी सी वॉक पे निकला हूँ ताकि आप लोगों को दिखाऊँ कि यहाँ पे बारिश है, और ये जो है इस तरह से ज़िंदगी इस वक्त चल रही है। हम एक्चुअली दूसरे चलते हैं। ये स्टॉप साइन है ऑल द वे, तो जो भी गाड़ियाँ वगैरह यहाँ पे आती हैं दे विल स्टॉप। बेसिकली जो है ये एक्सीडेंट को प्रिवेंट करने के लिए चारों तरफ से जो ट्रैफिक आ रहा है, तो वो जो भी पहले आएगा वो स्टॉप करेगा यहाँ पे। सो लाइक दिस, ये गाड़ी आई है, अब ये रुकेगी, ये पहले आई है। यहाँ कोई भी नहीं है, यहाँ भी कोई नहीं है, और इधर भी कोई नहीं है। तो जो भी पहले आएगा वो उसको यहाँ रुकेगा। कोई पेडेस्ट्रियन होगा तो लोग रुकेंगे, नहीं होगा तो अपन लोग निकलते चले जाएंगे। बेसिकली पैदल वॉक करने वालों के लिए ये सहूलत है, और एक्सीडेंट को प्रिवेंट करने के लिए है कि लोग जो है एहतियात से मतलब ड्राइव करें। जो नॉर्मली आजकल जो है इतना रहा नहीं है सिलसिला, यहाँ पे लोग जो है ये सब रश ड्राइविंग करते हैं, और कोई भी रुकता नहीं है, मतलब मोस्ट ऑफ द पीपल। आई मीन इसी वजह से एक्सीडेंट बहुत ज़्यादा होते हैं। और फिर ये है कि वीकेंड्स वगैरह के ऊपर ड्रंक ड्राइविंग वगैरह बहुत होती है। इसमें पुलिस वगैरह ने काफ़ी जो है वो स्ट्रिक्ट किए हुए लॉज, और वो मतलब एकदम चेक करते हैं रोड पे। उन्होंने पॉइंट्स बनाए हुए होते हैं, सेम एज आई वुड से लाइक नाके जिसको बोलते हैं, पुलिस नाके, राइट। तो ये है इस तरह से। एज आई सेड कि क्रिसमस से पहले का लास्ट वीकेंड चल रहा है यहाँ पे, और लोग जो हैं वो बिकॉज ऑफ रेन, और ये अभी सुबह का टाइम भी है तो इतना ज़्यादा निकले हुए नहीं हैं। ये एक आउटडोर जो है आउटलेट्स हैं सारे यहाँ पे। ये टिम हॉर्टन है, साथ में वेंडीज़ है, रेस्टोरेंट जो है यहाँ के। लोग कॉफ़ी वगैरह बहुत शौक से पीते हैं यहाँ पे। और आज वेदर बेसिकली इतना बुरा नहीं है, लेकिन ये है कि अभी स्नो वगैरह का भी एनवायरनमेंट कनाडा का जो की वेबसाइट है उसमें वहाँ पे आ रहा है कि थोड़ी बहुत स्नो भी हो सकती है। फ्रोज़न फ्रीजिंग रेन की भी वार्निंग है। फ्रीजिंग रेन में क्या होता है कि बारिश जो है जब होती है तो पानी जो है वो रोड पे जम जाता है, तो उसमें ब्लैक आइस होती है, स्लिप होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। और आपकी विंड स्क्रीन वगैरह जो है वो भी, उसके भी चांसेस होते हैं कि वो भी फ्रीज़ हो जाए। तो आपके पास मेक श्योर कि आपका डिफ्रॉस्ट सिस्टम जो है गाड़ी के अंदर, हीटर वगैरह, वो बहुत अच्छा होना चाहिए, वर्किंग वाइपर्स वगैरह, और आपके पास वॉशर फ्लूइड होना चाहिए ताकि जो है आपको नज़र आए। ये यहाँ पे इन्होंने ये एक साइन लगाया हुआ है, एयरक्राफ्ट नॉइज़ जोन वार्निंग। ये इसलिए है कि मतलब एयरपोर्ट करीब है, तो वो समटाइम इतनी ज़्यादा खैर नॉइज़ घर के अंदर तो नहीं पता चलती, लेकिन जो है वो ये सामने जो है, मैं यहाँ से ये वॉकवे है, इसका मैं साइन प्रेस करूँगा, यहाँ से मेरा जो साइन ये जो है खुल गया है। अब यहाँ हम जो है वॉक करेंगे, और नॉट वेरी नाइस। पेडेस्ट्रियन वॉक के बिल्कुल आगे आ चुके हैं। ये सब गाड़ियाँ यहाँ पर सब खड़ी हैं।
ये भी यार इनको स्टॉप करना चाहिए था लेकिन नहीं रुके गए सिर्फ ड्राइवर। ये मेरे अभी भी 20-90-80 सेकेंड बचे हैं वॉक करने के लिए मुझे। और यहाँ पे ये दूसरा उन्होंने लगाया है, हम इसको प्रेस कर लेंगे तब ये सिग्नल खुलेगा तो हम यहाँ से चलना शुरू कर देंगे। ये सामने होम डिपो है, अमेरिका की बिगेस्ट कंस्ट्रक्शन और होम रेनोवेशन की चेन। और अभी ये खुला हुआ है सामने, हम अभी अपने से इसका वेट कर रहे हैं कि हमारा ये लाइट ऑन हो तो फिर हम फिर वॉक करें। मेरा यहाँ से सिग्नल खुल गया है और ये गाड़ियाँ चलनी शुरू हो गई हैं, ये गाड़ियाँ जो है ये स्टॉप हो गई हैं। अब कैमरा देख के खैर सब लोग डर जाते हैं। थोड़ा सा ये मेरा साइन ये खुला हुआ है अभी स्टॉप करने का और अब मैं यहाँ से दबाऊँगा इसको ताकि सही रहे। ये सामने सिटी ऑफ मिसिसागा की बस आ गई है, इसमें जनाब है पैसेंजर वगैरह उतर रहे हैं, चढ़ रहे हैं। बहुत अच्छी सर्विस होती है इन लोगों की। और डिसेबल पीपल के लिए ये जो फ्लोर होता है नीचे आ जाता है और इस तरीके से जो है ये सब यहाँ पे हो रही होती है ट्रांसपोर्टेशन वगैरह। और ये बस अभी जा रही है ना। मेरा ये सिग्नल खुले तो फिर मैं आगे की तरफ जो मैं उसको वॉक करूं अपने रास्ते की तरफ और व्लॉग कमेंट करूं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर और कमेंट ज़रूर करें। अभी ये सामने जो है ये लेफ़्ट जो है ना इनका सिग्नल खुलेगा, ये देखें ये सामने ये ग्रीन इनका हुआ है तो पेडेस्ट्रियन को जो है ना वो स्टॉप करना है। अभी आपने चलना नहीं शुरू कर देना एकदम ही। पेडेस्ट्रियन की काफ़ी पावर होती है यहाँ पे लेकिन स्टिल यू हैव टू बी वेरी केयरफुल एंड सेफ वाइल ऑन रोड। स्पेशली जब रेन हो रही होती है तो रेन के अंदर जो है वो फॉगी वेदर होता है तो समटाइम कार वालों को जो पेडेस्ट्रियन है वो नज़र नहीं आता है। मेरा ये साइन खुल गया है एंड देन हम गोना बी मूव। ठीक है, भागने की ज़रूरत नहीं है इनको, 30 सेकेंड्स हैं तो आई डोंट नो, योर चॉइस। ये जो है सामने ये बस स्टॉप समझ रहे हैं आप, बस स्टॉप ही है बेसिकली। बस उसी तुरंत में रुकेगी जब आप यहाँ पे इसके अंदर होंगे और ये हीटेड नहीं है, विंटर में ज़रा डिफ़िकल्ट है। और यहाँ पे जो ये मैप वगैरह बना हुआ है इसका कि आपने शेड्यूल करना हो, ये पूरा मैप होता है ये इसका कि कहाँ से आपने कहाँ जाना है। बस के फेयर भी लिखे हुए हैं इसके अंदर। तो बहरहाल हीटेड नहीं होता ये, सम स्पॉट पे मे बी बट मोस्ट ऑफ द स्पॉट हीटेड नहीं होता है। तो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल व्हेन यू गो आउटसाइड और बिकॉज क्या है कि वेदर जब चिली होता है तो दैन इज़ गोना बी बिग प्रॉब्लम फॉर यू। ये सामने ये इन्होंने लेटर वगैरह के बॉक्स भी रखे हुए हैं और बहरहाल पीसफुल वीकेंड है आज। और ये कि बारिश हो रही है और सर्दी भी थोड़ी है काफ़ी इस वक्त, फील्स लाइक -1 और 2 हो रहा है इस वक्त, जो कि कुछ भी नहीं है कनाडा के वेदर के अंदर। लेकिन बस ये है कि आपको जो है वो प्रिपेयर रहना पड़ेगा हर तरह के मामला से। तो ये था मेरा आज छोटा सा व्लॉग। उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ डू सपोर्ट मी बाय सब्सक्राइबिंग दिस चैनल so I can promote some more quality videos. Again, this is Shakeel Rizvi from City of Mississauga, Ontario, Canada. Take care, bye, and wish you have a good, happy holiday, good Christmas, and thank you very much for watching. Bye.